तो पहन रहा था झूमरा। मैं बता कोई बाहर पहनने के लिए दियो कहा था यार मैं। यात्रीगण कृपया ध्यान दें, प्लेटफॉर्म नंबर 1 से गतिमान एक्सप्रेस पास हो रही है, कृपया लाइनों से दूर रहें। प्लेटफॉर्म नंबर 1 से गतिमान एक्सप्रेस पास हो रही है, कृपया लाइनों से दूर रहें।